हेलो फ्रेंड्स, यू आर वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल इंग्लिश लिटरेचर 247। आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश लिटरेचर के फादर्स, फाउंडर्स और उनको दिए गए कुछ इंपॉर्टेंट टाइटल्स को डिस्कस करेंगे। विलियम वर्ड्सवर्थ इज कॉल्ड हाईएस्ट प्रीस्ट ऑफ नेचर, पोएट ऑफ नेचर, लेक पोएट, पोएट ऑफ चाइल्डहुड, इगोटिस्टिकल सबलाइन। तो ये सारे नाम से विलियम वर्ड्सवर्थ जाने जाते हैं। पीबी शेले इज कॉल्ड रिवोल्यूशनरी पोएट, poet of hope and regeneration. S.T. Coleridge is called poet of naturalism, opium eater. Gutenberg is called father of printing. Coleridge and Wordsworth are called father of romanticism. जबकि लेक पोइट्स के रूप में 3 राइटर्स को जाना जाता है। फर्स्ट है कोलरिज, सेकंड है वर्ड्सवर्थ, थर्ड रॉबर्ट साउदी।